हेलो एवरीवन। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बोर्ड के एग्ज़ाम बहुत जल्दी ही शुरू होने वाले हैं, तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि एक ऐसा वीडियो बनाऊँ जिससे कि आप लोगों का रिवीजन हो सके। सो टुडे आई हैव पिक्ड अप अ पोएम नेम्स अ टाइगर इन द ज़ू। ये एनसीईआरटी की कक्षा 10वीं की बीहाइव पुस्तक की पोएम है। सो लेट्स स्टार्ट। अ टाइगर इन द ज़ू। इसके कवि का नाम है लेस्ली नॉरिस। डायरेक्टली हम लोग पोएम पे आते हैं। इस पोएम में कवि ने जंगल के जो जानवर यानी टाइगर है उसका और ज़ू वाले टाइगर दोनों के बीच में कंपैरिजन किया है। सो द स्टैंजा स्टार्ट्स एज ही स्टॉक्स इन हिज विविड स्ट्राइप्स द फ्यू स्टेप्स ऑफ हिज केज ऑन pads of velvet quiet in his quiet rage। वह अपने शांत गुस्से में मखमली शांति के गद्दों पर अपने पिंजरे के कुछ कदम अपनी स्पष्ट पट्टियों में अकड़कर चलता है। लाइन वाइज हम लोग लेते हैं। ही स्टॉक्स इन हिज विविड स्ट्राइप्स, मतलब वह अपने विविड स्ट्राइप्स यानी उसके बदन पे जो धारियां हैं उनके साथ वो अकड़ कर चलता है। अ फ्यू स्टेप्स ऑफ हिज केज, अपने केज यानी पिंजरे पे कुछ कदम। ऑन पैड्स ऑफ वेलवेट क्वाइट, यानी मखमली शांति के गद्दों पर। इन हिज क्वाइट रेज, मतलब अपने शांत गुस्से में। यहाँ इन वर्ड्स को अगर हम लोग ले तो स्टॉक्स का मतलब है अकड़ कर चलना। नेक्स्ट, पैड्स का मतलब है गद्दे। और रेज का अर्थ है गुस्सा। वेलवेट यानी मखमल। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टैंजा की तरफ। He should be lurking in the shadow, sliding through long grass near the water hole where plump deer pass. He should be lurking in shadow, मतलब वह छाया के समीप घात लगाकर, लर्किंग यानी घात लगाकर छिपना, छिपा हुआ है। स्लाइडिंग थ्रू द लॉन्ग ग्रास, और लंबी घासों के साथ में चलते हुए। नियर द वाटर होल, यानी पानी के समीप। वेयर द प्लम्प डियर पास, यानी जहाँ पे मोटी ताजी हिरनें गुजरती हैं। तो इस स्टैंजा का कंप्लीट मीनिंग अगर हम लोग ले तो ये इस तरह से होगा। उसे पानी के समीप छाया में लंबी घास में चलते हुए घात लगाकर बैठे रहना चाहिए जहाँ से मोटी ताजी हिरनें गुजरती है। इस स्टैंजा, ये जो स्टैंजा है इसमें पोएट जंगल के टाइगर के बारे में बात कर रहा है, और इससे पहले वाला जो स्टैंजा था उसमें कवि ज़ू में जो टाइगर पाया जाता है उसके बारे में बात कर रहा था। डिफ़िकल्ट वर्ड्स अगर हम लोग तो लर्किंग यानी घात लगाकर छिपना। स्लाइडिंग यानी फिसलना। प्लम्प यानी मोटी ताज़ी। नेक्स्ट स्टैंजा हम लोग देखते हैं। He should be snarling around houses at the jungle's edge, baring his white fangs, his claws, terrorizing the village. यानी he should be snarling around the houses. snarling यानी गुर्राना। वह जंगल के किनारे कुछ घर हैं। एट द जंगल्स एज, जंगल के किनारे कुछ घर हैं जिनके आसपास वो गुर्राता हुआ रहना चाहिए। बेयरिंग हिज वाइट फैंग्स, हिज क्लॉज, टेरराइजिंग द विलेज। यानी बेयरिंग यानी अपने जो नंगे फैंग्स और क्लॉज यानी दांत और पंजे जो है उनको दिखाते हुए विलेजर्स को टेरराइज करना चाहिए, यानी डराना चाहिए। ये जो इसका अगर कंप्लीट मीनिंग अगर हम लोग ले तो ये इस तरह से होगा। उसे जंगल के किनारे घरों के इधर उधर अपने दांत और पंजों को दिखाते हुए गांव को भयभीत करते गुर्राते रहना चाहिए। यानी ये भी जंगल के टाइगर के बारे में कवि ने इस पोएम, इस स्टैंजा में बताया है। अगर डिफ़िकल्ट वर्ड्स हम लोग लें तो इट वुड बी लाइक
स्नालिंग यानी गुर्राते हुए, एज यानी किनारा, बेरिंग यानी उसके जो वाइट फैंग्स और क्लॉज थे वो बेरिंग थे, नंगे थे, और टेरराइजिंग यानी भय उत्पन्न करते हुए, भयभीत करते हुए, फैंग्स यानी दांत, और क्लॉज यानी पंजे। आगे बढ़ते नेक्स्ट स्टैंजा की तरफ। But he is locked in a concrete cell, his strength behind bars, stalking the length of his cage, ignoring visitors. लेकिन वो एक कंक्रीट सेल यानी कंकड़ और सीमेंट से बना हुआ एक कंक्रीट सेल है, पिंजरा है, उसमें वो लॉक्ड है, कैद है। हिज स्ट्रेंथ बिहाइंड बार्स, उसकी जो पूरी ताकत है वो जो पिंजरा है उसके जो बार्स है, उसकी जो सलाखें हैं, उसके पीछे कैद है। स्टॉकिंग द लेंथ ऑफ हिज केज, अकड़ कर वह पूरे केज के यानी पूरे पिंजरे के लेंथ को वो नाप रहा है। इग्नोरिंग विजिटर्स, विजिटर्स यानी आगंतुकों को इग्नोर करते हुए। तो इसको पूरे स्टैंजा को अगर हम लोग इसका अर्थ जाने तो वो कुछ इस तरह से होगा। परंतु वह सीमेंट और कंकड़ की कोठरी में कैद हो गया है, उसकी ताकत सलाखों के पीछे बंद हो गई है, और वह यात्रियों पर ना ध्यान देकर अपने पंजरे में इधर उधर चल रहा है। यहाँ अगर हम लोग डिफ़िकल्ट वर्ड्स लें तो ये होगा लॉक्ड यानी कैद में, कैद हो गया, लॉक्ड यानी कैद हो गया। कंक्रीट यानी कंकड़ और सीमेंट से बना हुआ, स्ट्रेंथ यानी ताकत, सेल यानी पिंजरा, इग्नोरिंग यानी ध्यान ना देते हुए। इसी तरह से हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टैंजा की तरफ। He hears the last voice at night, the patrolling cars, and stares with his brilliant eyes at the brilliant stars. He hears the last voice at night, यानी वो रात में अंतिम आवाज़ को सुनता है, और वो आवाज़ है पेट्रोलिंग कार्स की, द पेट्रोलिंग कार्स। एंड स्टेयर्स विथ हिज ब्रिलियंट आइज, और अपने ब्रिलियंट यानी चमकीली आँखों से किसी चीज़ को स्टेयर कर रहा है, वो चीज़ है एट द ब्रिलियंट स्टार्स यानी चमकते तारों को। इस स्टैंजा का कंप्लीट मीनिंग अगर हम लोग ले तो ये इस तरह से होगा, वह रात को गश्त लगाते हुए कार, पेट्रोलिंग कार्स का मतलब होता है गश्त लगाती हुई कार की अंतिम आवाज़ सुनता है, और अपनी चमकीली आँखों द्वारा चमकते तारों को घूर कर देखता है। इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स अगर हम लोग लें तो इसमें से होगा पेट्रोलिंग कार्स, पेट्रोलिंग यानी गश्त पर, स्टेयर्स यानी घूर कर देखना, ब्रिलियंट यानी चमकते हुए, चमकदार। यहाँ पे पोएट ज़ू में जो टाइगर है उसके बारे में बता रहा है, वो कैद है। सो पोएम यहाँ पे ख़त्म होता है। हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर्स की तरफ। सबसे पहला क्वेश्चन जो कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और बोर्ड एग्ज़ाम्स में हर बार पूछा भी जाता है, मैक्सिमम टाइम्स पूछा जाता है। तो आई विल स्टार्ट विथ माई क्वेश्चन। हाउ डज़ द टाइगर वॉक इन द केज, हाउ इज़ ही? टाइगर केज के अंदर, पिंजरे के अंदर कैसे चलता है, और उसके वहाँ पे उसकी कैसी स्थिति, वह कैसा है वहाँ पे? द टाइगर वॉक्स इन द केज स्टॉकिंग, वह द टाइगर पिंजरे में अकड़ कर चलता है। ही इज़ क्वाइट एंग्री ड्यू टू हिज इम्प्रिजनमेंट इन द केज, वो अपने कैद के कारण, उस पिंजरे में कैद होने के कारण काफ़ी गुस्सा है, क्रोधित है। ही कांट डू एनीथिंग फॉर हिज फ्रीडम, वो अपने फ्रीडम के लिए, अपनी आज़ादी के लिए कुछ भी नहीं कर सकता। ही इज़ हेल्पलेस ड्यू टू द आयरन बार्स ऑफ द केज, वो जो आयरन बार्स है, जो लोहे की सलाखें हैं पिंजरे में, उसके कारण हेल्पलेस है, मजबूर है। सो ही वॉक्स इन क्वाइट, इसीलिए वो शांति से वॉक करता है, टहलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, it is also an important question. How does the tiger behave at night? रात में टाइगर कैसे बिहेव करता है? ये ज़ू वाले टाइगर के बारे में कोई क्वेश्चन है।
द टाइगर इज़ इनसाइड हिज केज। टाइगर अपने केज पिंजरे के अंदर है। ही इज़ हेल्पलेस, वो मजबूर है। ही कांट एस्केप फ्रॉम इट, वो उससे भाग नहीं सकता। ही वॉक्स इन इट, वो वॉक करता रहता है, टहलता रहता है उसके अंदर। ही हियर्स द लास्ट वॉइस ऑफ द पेट्रोलिंग कार्स एट नाइट, वो पेट्रोलिंग कार्स की आवाज़ रात में सुनता है। ही इज़ टू हेल्पलेस टू एस्केप, वो इतना ज़्यादा हेल्पलेस है, इतना ज़्यादा मजबूर है कि वो वहाँ से भाग नहीं सकता। सो ही लुक्स इंटेंटली एट द शाइनिंग स्टार्स विथ हिज शाइनिंग आइज़, इसलिए वह एक टक सिर्फ चमकते हुए तारों को अपने चमकते हुए आँखों से देखता है। नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर सेंट्रल आइडिया ऑफ द पोएम भी आप लोगों को ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो भी आप इसको पुट कर सकते हो। व्हाट मैसेज डज द पोएम गिव? आंसर है द पोएम गिव्स अ मैसेज दैट द वाइल्ड एनिमल्स इन द जू डू नॉट लिव हैप्पीली। ऑब्वियस ही बात है कि एनिमल्स जो चिड़ियाघर में रहते हैं वो खुश नहीं रहते क्योंकि वो कैद होते हैं। दे लीड अ मिजरेबल लाइफ इन द केजेस, वो एक दयनीय लाइफ पिंजरों में व्यतीत करते हैं। दे वॉन्ट टू बी इन देयर नेचुरल हैबिटेट्स, वो अपने नेचुरल हैबिटेट्स में रहना चाहते हैं, अपने नेचुरल हाउस यानी जंगल में रहना चाहते हैं। ये इस पोएम का संदेश है। आई होप कि मैंने इस चैप्टर को कंप्लीट कवर किया है एंड आई होप कि अगर इससे कोई भी क्वेश्चन अगर आप लोगों को मिलता है एग्ज़ाम में तो आप लोग ज़रूर इसको अटैम्प्ट करेंगे एंड दिस वीडियो मस्ट बी हेल्पफुल फॉर यू पीपल। अगर आपको ये वीडियो मेरा पसंद आया है एंड इट इज़ हेल्पफुल इन योर स्टडीज़, प्लीज़ लाइक दिस, सब्सक्राइब माई चैनल